अरे भैया, ये आप मेरी खरगोश वाली पेंटिंग पर कैंची क्यों चला रहे हो? आज स्कूल में पेंटिंग प्रतियोगिता है और अगर ये खराब हो गई तो मैं हार जाऊंगी। अरे पगली, मैं तेरी पेंटिंग खराब थोड़ी कर रहा हूँ, बस उसके किनारे ठीक कर रहा हूँ ताकि तेरी खरगोश वाली पेंटिंग औरों से सबसे अलग दिखे। तेरी जीत पक्की है। ओ भैया, मैं तो आपको गलत समझ बैठी थी। आप तो मेरी मदद कर रहे थे ताकि मैं पहला इनाम जीत सकूं। बहन, मेहनत करने वालों की हमेशा जीत होती, लेकिन कुछ लोग मेहनती को नहीं, बस फालतू चीजों को लाइक करते हैं। सही कहा भैया। बच्चों, अगर आप मेहनत की कद्र करते हो तो इस वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। हाँ मेरे प्यारे बच्चों, एक लाइक से पता चलेगा कि असली सपोर्ट मेहनती लोगों के लिए है। अरे वाह, इन प्यारे बच्चों ने तो सच में लाइक और सब्सक्राइब कर दिया। धन्यवाद बच्चों। अब कमेंट में लिखो, मैं भी मेहनती हूँ।